वणक्कम। कभी कभी कुछ ऐसा नज़ारा देखने को मिल जाता है जिसकी उम्मीद नहीं की जा सकती। सत्ता पक्ष और विपक्ष के जनप्रतिनिधियों में कई मामलों को लेकर अक्सर खींचतान चलती रहती है, लेकिन एक ही पार्टी में ऐसा काम देखने को बहुत कम मिलता है। अपना नाम कमाने और श्रेय की होड़ लेने को लेकर दो विरोधी पार्टियों में खींचतान और विवाद की तस्वीरें अक्सर देखने को मिलती है, लेकिन आज हम आपको ऐसा वीडियो दिखा रहे हैं जिसमें भाजपा के ही सांसद और विधायक आपस में मारपीट करते हुए नजर आ रहे हैं। मामला उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर का है, जहां पर जिला कार्य योजना समिति की बैठक हो रही थी। शीलापट में नाम नहीं होने की वजह से बीजेपी के सांसद शरद त्रिपाठी भड़क गए। विवाद इतना बढ़ गया कि नौबत गाली गलौज से शुरू होकर मारपीट तक पहुंच गई। साथ में बैठे हुए नेताओं को कुछ समझ में नहीं आया, बीच बचाव की कोशिश की, लेकिन विवाद बहुत बढ़ता चला गया। भाजपा के सांसद शरद त्रिपाठी और भाजपा के ही विधायक राकेश सिंह में जमकर मारपीट हुई। फंडामेंटल राइट में सांसद फंडामेंटल राइट बात कर लीजिएगा। आपसे क्यों बात करेंगे? क्यों नहीं बात करेंगे? क्यों आपसे बात करेंगे? बिल्कुल बात करेंगे। मैं डीजे से बात करूंगा। आप वहाँ सांसद मैं हूँ, विधायक का नाम है, सांसद मैं हूँ, विधायक का नाम है। आपने मदद में किया, आप अभी अलग से बात करिए भाई। आपसे क्या बात करें? बात करिए वहाँ पे। एक मिनट, दिमाग खराब हो, बता दे रहा दिमाग खराब है। अभी बात चलिए अच्छा साहब, आपसे क्या बात करें? अभी तो